क्या आपको भी है खांसी और जुकाम? तो आप ये वीडियो सही देख रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं संजय कुमार स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल टारगेट हेल्थ में। और जो मैं बताने जा रहा हूँ बहुत बहुत ही आम मर्ज है वो, जिसे हम खांसी भी कहते हैं, जुकाम, खांसी जुकाम कहते हैं। अगर इसे होने से हमारी बुखार आने का भी चांस रहता है, बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाता है, खांसते खांसते सिर में भी दर्द होने लगता है। तो मैं इसके ठीक करने का जो उपाय है उससे बताने जा रहा हूँ, जो काफ़ी हद तक आजमाया गया है और बहुत ही लोगों को इससे फ़ायदा भी हुआ है। तो मैं उसे बताने जा रहा हूँ। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ जाएं, क्योंकि काफ़ी लोग हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ चुके हैं और वो भी देख रहे हैं हमारी हेल्पफुल वीडियो, तो आप भी देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और देखिए हेल्पफुल वीडियो और स्वस्थ रहिए। देखिए होता क्या है कि अगर हमें जुकाम हो जाती है या खांसी, तो खांसी के बाद जुकाम खांसते हैं तो उससे हमारे सिर का जो दर्द है वो बढ़ने लगता है, सिर में दर्द होने लगता है, मूड भारीपन होता रहता है और अजीब सा लगता है। आवाज़ ये लगती है कि हल्की हल्की निकल रही है। अगर आपको जुकाम है तो आवाज़ ये लगती है हल्की हल्की निकल रही है। कुछ लोग होते हैं खांसते खांसते उनका गला भी बैठ जाता है। तो उसे ठीक करने का मैं तरीका ले आया हूँ। उससे बहुत ही, जो मैं बताने जा रहा हूँ बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही अच्छी तरीके से आप इसे आजमा कर, इसे लगा कर, इसे खा कर ठीक कर सकते हैं बहुत ही सरल तरीके से। चलिए वो उपाय कौन सा बताने जा रहा हूँ। देखिए वो उपाय है कि जो आप नींबू, तो इलायची, नींबू और शहद, यानी कि शहद, नींबू और इलायची, यानी आधा चम्मच शहद लें। शहद तो आप सभी लोग जानते हैं, शहद बढ़िया क्वालिटी का यूज़ करें, क्योंकि बढ़िया क्वालिटी का यूज़ करेंगे प्योर वाला तो ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, इसलिए प्योर वाला शहद यूज़ करें। और आधा चम्मच शहद लिया, उसके बाद में कुछ बूंदे, आप नींबू तो सभी लोग जानते हैं, नींबू जो बाज़ार में मार्केट में आपको आसानी से उपलब्ध है, तो आप नींबू ले लें। नींबू की कुछ बूंदे जो शहद है उसमें डालें। उसके बाद उसके बाद आपको इलायची, एक चुटकी इलायची, एक चुटकी इलायची ले लें, उसमें भी डालें। यानी कि शहद, कुछ बूंदे नींबू की और आधा चम्मच शहद और एक चुटकी इलायची को मिक्स करके आप उसे खाएं। ठीक, पतला पतला बना लें, जिससे कि वो तो शहद मीठा होता है तो खाने में टेस्टी हो जाएगा और इससे आपका जो खांसी और जुकाम की दवा है वो भी बेहतरीन बन जाएगी। आप इसे खाएं और आप इसका असर भी देखिए। और वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखा करें, क्योंकि समझ में आता है, मैंने बता दिया यहाँ तक तो आपको अच्छा समझ में आएगा, इसलिए वीडियो लास्ट तक देखा करें। इसके अलावा इसके साथ साथ आपको क्या करना है, जो गर्म पानी होता है, गुनगुना गुनगुना पानी पिएं, जिससे हमारी जो जुकाम है, जो कफ जम जाता है हमारे शरीर के अंदर, वो काफ़ी हद तक बढ़िया, और उसे गर्म पानी पीने से वो घुलने लगता है। इसके द्वारा हमारे नाक जो बहने लगती है जुकाम, तो उससे ठीक हो जाती हैं। तो मैंने जो तरीका बताया आपको, आप उसे ज़रूर आजमाएं, क्योंकि बहुत ही लोग इसे, मैंने बताया भी है, काफ़ी लोगों को फ़ायदा भी हुआ है, ऐसा नहीं। तो आप भी इसे आजमाएं। मैंने सब कुछ लगाने का तरीका, खाने का तरीका सब कुछ बता दिया, तो आप इसे आजमाएं और बिल्कुल सही हो जाएं। देखिए कुछ लोग चाहते हैं कि भाई वीडियो बनाते हैं, तो वीडियो, ये मैं बता दूं आपको, जो मेरी वीडियो पड़ रही है इतने टाइम, अब मैं जो आज से जो वीडियो आप देख रहे हैं ये 1080 में है, HD में डाल रहा हूँ मैं, क्योंकि आपको बेहतरीन शिकायत, कुछ लोग कह रहे थे कि भाई वीडियो थोड़ी वैसी क्वालिटी ठीक नहीं है, तो मैंने क्वालिटी बढ़िया बना दी है वीडियो की। आप ये वीडियो देखेंगे बहुत ही बेहतरीन वीडियो चलेगी आपकी, फुल HD में, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से। तो आप जो मैंने नुस्खा बताया था घरेलू, आप इसे घर पर ही आसानी से लगा कर ठीक कर सकते हैं। अब आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर हाँ, पर हमारे यहाँ पर दुकान भी है होम्योपैथिक की, जो कि हमारे डॉक्टर साहब हैं, वो भी, उनका नंबर है कि उन्हें भी हमने नंबर भी बता दिया है। एक वीडियो में हमने 2-3 वीडियो उनकी पड़ी हुई है, हम उनकी भी डालते रहते हैं, तो आप उनकी भी वीडियो देखा करें, जिससे कि अगर आपको कोई ज़्यादा ही खतरनाक मर जाए तो हमारी होम्योपैथिक दुकान के पास ज़रूर आएँ। हमारी
बरेली ज़िले के तहसील नवाबगंज के और टहा गांव में हमारी अड्डे पर दुकान है बाज़ार वाले, वहाँ पर आप आएँ और हमारी होम्योपैथिक दवा का ज़रूर इस्तेमाल करें और डॉक्टर साहब से मिलिए और उनसे अपना ट्रीटमेंट कराइए। तो काफ़ी हद तक काफ़ी लोग उनसे परिचित हैं, काफ़ी लोग उन्हें जानते भी हैं। तो आप ज़रूर आइए। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।